हमारी ये वाली जो रानी है इसके अंदर छोटी मोटी सी दिक्कत आ गई। एक तो इसका टायर फट गया और छोटी मोटी और दिक्कतें आ रही इंजन की, तो कोइल्स भी बोल गई है। इसीलिए कल मैंने मनीष को कहा था कि अपने लिए एक नई गाड़ी यानी कि दूसरी गाड़ी लेके आई जाए। ओए क्या लगता है कौन सी लेके आएगा यार? अरे वाह मेरी शिफ्ट आ गई भाई। एल्टो आ गई। शिफ्ट है। क्या लग रही है यार? अरे तो मर्सिडीज है, मर्सिडीज।